जिन लोगों को मुझसे उम्मीद है उनसे वादा है मैं उनके भरोसे को नहीं तोड़ूंगा। और याद रहे जिद्दी मैं भी बहुत हूँ, मंजिल मिलने से पहले अपने कदम पीछे नहीं मोड़ूंगा। और ये जो लोग मुझे बदनाम करने के फिराक में हैं उन्हें बता दूं कि अगर मैं तुम्हें बदनाम करने पे आया फिर ना तो तुम्हें महफिलों में बैठने के और ना ही तुम्हें समाज में चलने के काबिल छोड़ूंगा।